हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कॉल पर बात करते समय हमारी आवाज़ हमें वापस सुनाई दे रही है या फिर डबल आवाज़ आ रही है तो कैसे सही करेंगे। तो देखिए, इसे सही करने के लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब देखिए, जहाँ पर सभी ऐप रहते हैं उस सेटिंग्स में आ जाएंगे। तो अब आना है नीचे और फ़ोन डायलर ऐप को खोजना है जिस ऐप से कॉल करते हैं। देखिए, नीचे आएंगे तो मिल जाएगा, यहाँ पर है, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। अगर इस ऐप को खोजने में कोई प्रॉब्लम होगी तो देखिए सबसे ऊपर सर्च का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर लिखना है फ़ोन। तो जो भी आपका डॉलर रहेगा यहाँ पर आ जाएगा, तो इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना है। और अब यहाँ पर स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके ओके कर देना है। तो ऐसा करने से फ़ोन से कोई भी नंबर डिलीट नहीं होगा। अब आ जाना है बैक होम स्क्रीन पर और अब इतना करने के बाद अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। तो जैसे ही इतना कर लेंगे फिर फ़ोन में नेटवर्क आ जाएगा और फिर कॉल पर बात करेंगे तो हमारी आवाज़ हमें सुनाई नहीं देगी, डबल आवाज़ भी नहीं आएगी, सही से बात हो पाएगी। तो इस तरह से आप सही कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।